अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो में दोस्तों टोयोटा सिकोया गाड़ी है। इस गाड़ी का मसला ये है कि इसकी इंजन स्टार्टिंग जो है उसमें प्रॉब्लम है। जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग थोड़ी सी इसकी लंबी है और उसके अलावा गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है, बिल्कुल कोई वाइब्रेटिंग नहीं है। और जब हम गाड़ी को ड्राइव करते हैं तो ड्राइविंग के दौरान भी इंजन की जो पावर है वो काफ़ी लूज़ हो चुकी है, या कि इंजन जो है फुल एक्सीलेटर देने से भी 120-130 की स्पीड पर बहुत मुश्किल से जाता है। तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी में भी कुछ इसी तरह का मसला है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। ये जी हमने अभी इंजन को स्टार्ट किया। स्टार्टिंग इसकी थोड़ी सी लंबी है। इसके अलावा मैं अभी इंजन को ऑफ करके दोबारा स्टार्ट करता हूँ, ये आप देखें। ये देखें जी, इंजन को जो है 1 सेकंड के अंदर अंदर ही स्टार्ट हो जाना चाहिए। हालांकि ये जो गाड़ी है इसका एक दफ़ा स्विच लगाने से, चाबी को थोड़ा सा घुमाने से इंजन जो है खुद स्टार्ट हो जाता है। चाबी को जो है होल्ड भी नहीं रखना पड़ता है, खुद गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह इसकी स्टार्टिंग में मसला है। तो जब दोस्तों इंजन की स्टार्टिंग में इस तरह से मसला हो और रोड पर उसकी पावर भी सही ना हो तो सबसे पहले आप उसका जो काम करें वो देखें कि इंजन जो है वो वाइब्रेशन तो नहीं कर रहा है, या इंजन का जो मिस फायर है वो तो मसला नहीं है, इंजन वाइब्रेट तो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इस गाड़ी का इंजन जो है स्टार्ट करके देखें उसको, और या खड़ी गाड़ी को एक्सीलेटर दें तो बिल्कुल कोई मिसिंग नहीं है, कोई वाइब्रेशन नहीं है उसमें। और इसी तरह एक्सीलेटर देने से भी जो है इसकी पिक जो है गाड़ी की वो बिल्कुल सही है, गाड़ी में कोई जो है मिसिंग महसूस नहीं होती है। तो इसके बाद इसका मतलब यही है कि इसके स्पार्क प्लग वगैरह जो हैं या इग्निशन कोयले वगैरह जो हैं, यानी कि जो V8 इंजन है ये 5.7L है, यानी कि इसके 8 सिलेंडर होते हैं, तो सब जो है सही काम कर रहे हैं। तो उसके बाद जब ये अंदाज़ा हो जाए तो फिर दोस्तों सबसे पहले वो कोई भी गाड़ी हो, इस टोयोटा सिकोया के अलावा टोयोटा की और कोई भी गाड़ी हो, तो सबसे पहले उसका फ्यूल पंप का जो प्रेशर है उसको चेक करना चाहिए। तो बिल्कुल अब हम वही काम कर रहे हैं। ये देखें इस साइड पे, लेफ़्ट साइड पे इसका जो फ्यूल इंजेक्टरों का ऊपर की तरफ जगह होती है जहाँ पर वो लगे हुए होते हैं, वहाँ इसका जो मेन पाइप है इसको हटाकर आप यहाँ पर फ्यूल की जो प्रेशर गेज है उसको लगाकर फ्यूल का प्रेशर जो है वो चेक कर सकते हैं। ये देखें जी, यहाँ पर ये इस तरह से हमारी फ्यूल की जो गेज है वो इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि इसका कितना प्रेशर है। तो ये जी 3 बार तक होना चाहिए, या 3 बार से ऊपर भी हो तो फिर भी ठीक है, यानी कि जो आपको रेड लाइन इसमें नज़र आ रही है वहाँ तक ये प्रेशर जाए तो बिल्कुल नॉर्मल है। अगर 3 बार से कम हो तो फिर जो है फ्यूल पंप का मसला होता है, फिर वो पंप जो है बिल्कुल ख़राब है, यानी कि उसको तब्दील करना होगा। तो हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसका प्रेशर जो है वो कितना है। वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों, और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो ये देखिए जी, अब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये देखें जी, गाड़ी की स्टार्टिंग जो है अब भी इस दफ़ा भी लंबी हुई है, क्योंकि हमने फ्यूल गेज को लगाया, उससे पहले पाइप को रिमूव किया था, तो इसलिए अब स्टार्टिंग थोड़ी सी और ज़्यादा लंबी हुई है। क्योंकि जब हम पाइप को रिमूव करते हैं तो फ्यूल जो होता है उसमें से, पाइप में से प्रेशर उसका बिल्कुल ख़त्म हो जाता है सारा। तो उसके बाद जब हम गाड़ी को स्टार्ट करें तो ऑटोमेटिक ही स्टार्टिंग जो है थोड़ी सी लंबी होती है। या तो अब हम देखते हैं कि गेज हमें क्या बता रही है, वहाँ पर इसका फ्यूल पंप का जो प्रेशर है वो देखते हैं। ये देखें ये बिल्कुल ज़ीरो पे है, हालांकि हमने 2 दफ़ा गाड़ी को स्टार्ट किया है। ये ज़ीरो पर नहीं होना चाहिए था, ज़ीरो से ऊपर 2 बार तक रुकना चाहिए जब आप इंजन को स्टार्ट करके दोबारा ऑफ़ करें तो ये देखें जी, प्रेशर भी 2 बार से ऊपर तक गया था जब इंजन स्टार्ट था, और ये हमने इंजन को ऑफ़ किया है तो प्रेशर बिल्कुल ज़ीरो पे जा रहा है। ये देखें दोस्तों, ये दोबारा से मैं स्टार्ट करता हूँ, आप दोबारा से देखें कि जो प्रेशर है वो 2 बार से ऊपर जा रहा है, हालांकि उसको 3 बार तक होना चाहिए। 3 बार से ऊपर भी थोड़ा सा हो तो फिर भी सही है। ये इस हालत में इसके फ्यूल का जो प्रेशर है वो लो है, और जब हम इंजन को ऑफ़ करते हैं तो इसको 2 बार पे या 2 बार से कुछ नीचे रुक जाना चाहिए, फुल ज़ीरो पर नहीं जाना चाहिए, यानी कि इसका जो
प्रेशर है वो लीक भी हो रहा है। इसका प्रेशर लीक है वो रुक नहीं रहा, इसलिए गाड़ी की स्टार्टिंग लंबी है। और जो प्रेशर इसका कम है, 2 बार से थोड़ा सा ऊपर है, 3 तक नहीं है, वो जो मसला है वो उसकी वजह ये है कि जब हम गाड़ी को रोड पर चलाते हैं तो उस टाइम इसकी पावर जो है वो नहीं है, क्योंकि इसका प्रेशर डाउन है। तो इसके लिए दोस्तों अब सबसे पहले हमें इसकी जो टैंकी है वो रिमूव करनी पड़ेगी, क्योंकि इसका फ़िल्टर और फ्यूल पंप जो होता है वो टैंकी के अंदर लगा हुआ होता है। तो उसको खोलने के बाद ही हम इसको चेक कर सकते हैं कि इसमें क्या मसला है। तो उसको खोलने की वीडियो पहले से चैनल पर मौजूद है। अगर आप वो मुकम्मल डिटेल वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें हमने मुकम्मल टैंकी को खोला हुआ है और मुकम्मल फ़िल्टर को डिसअसेंबल किया, उसके फ्यूल पंप को, और उसको आप किस तरह से रिमूव कर सकते हैं, किस तरह इंस्टॉल करना चाहिए, वो सब कुछ मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है। आप उसको देख लें, आपको बहुत अच्छी तरह से पता चल जाएगा। तो इसमें जी हमने इसके फ्यूल पंप को खोला है और फ़िल्टर को रिमूव किया। तो ये देखें, इसमें हमको ये पाइप जो है यहाँ से डैमेज हुआ मिला है। एक पाइप इसका जो है वो सही है और ये दूसरा पाइप देखें, ये देखें जी मेन जो पाइप है उसमें से प्रेशर यहाँ से लीक हो रहा है। इसका फ़िल्टर जो है ये पहले तब्दील किया गया है, लेकिन वो जेन्युइन नहीं है और असली नहीं है, तो वो किसी ने इंस्टॉल किया और कुछ वक्त के बाद पाइप जो है वो लीक हो गया। और उसके अलावा इसके फ्यूल पंप के ऊपर ये इसकी ओ रिंग आती है, ये भी डैमेज है, यानी कि 2 जगहों से इसका फ्यूल का जो प्रेशर है वो लीक हो रहा था। इसीलिए गाड़ी की स्टार्टिंग भी लंबी थी और पावर भी इसीलिए उसकी सही नहीं थी। तो अब जी ये देखें, ये इसका मुकम्मल फ़िल्टर है और इसकी ओ रिंग है, इनको हम तब्दील करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि फिर हमारी गाड़ी की क्या प्रोग्रेस है। इंशाल्लाह बिल्कुल ओके होगी, क्योंकि डायग्नोस हो चुकी है सही तरह से। जब मसले की तशख़ीस हो जाए तो उसका हल करना फिर बिल्कुल ही आसान हो जाता है। तो ये जी हमने इसके मुकम्मल फ़िल्टर जो है और इसका फ्यूल पंप वगैरह सब कुछ जो तब्दील करना था कर दिया। मुकम्मल डिटेल वाली वीडियो जो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। तो ये जी हमारा फ्यूल टैंक जो है इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं गाड़ी को नीचे करता हूँ, अब इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अब इसकी गेज क्या बताती है हमें और इसका फ्यूल प्रेशर क्या कहता है और इसकी स्टार्टिंग जो है वो कैसी है। तो ये देखें जी, ये इसकी सबसे पहली स्टार्टिंग है जो कि थोड़ी सी लंबी होगी, और उसके बाद देखें आप, हाँ तो दोस्तों ये इसकी पहली स्टार्टिंग थी। अब इसके बाद हम इसको ऑफ़ करके दोबारा स्टार्ट करते हैं। ये देखें जी दोस्तों, स्टार्टिंग जो है बिल्कुल ओके हो चुकी है। अब मैं इसके बाद आपको फ्यूल गेज भी दिखाता हूँ कि उस पर इसका प्रेशर जो है वो कितना शो हो रहा है। हाँ तो जी स्टार्टिंग जो है बिल्कुल ओके है और फ्यूल प्रेशर देखते हैं आप, अगर वो 3 बार से ऊपर है तो फिर हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है। हाँ तो दोस्तों ये देखें, मैंने आपको कहा था कि जो सही फ्यूल पंप होता है उसका प्रेशर 3 बार से ऊपर तक जाता है, रेड लाइन तक भी हो जाता है, फिर भी कोई मसला नहीं है। अगर 3 बार से कम हो तो फिर ख़राब है। और इंजन को ऑफ़ करने पर ये देखें 2 बार से ऊपर रुक चुका है, जो कि इसको यहीं पर रहना चाहिए। अगर आप इसी तरह इसको 1, 2, 3 घंटे के लिए छोड़ भी दें तो फिर भी 2 बार से कुछ नीचे सुई जाएगी, लेकिन उसके अलावा ये इसी तरह रहेगी। तो इसीलिए इसकी स्टार्टिंग जो है अब बिल्कुल ओके है। और जब हम इसको अब ड्राइव करेंगे रोड पर तब भी इसका प्रेशर 3 बार तक ही रहेगा। एक्सीलेटर देने से भी नीचे नहीं आना चाहिए। जब आप एक्सीलेटर दें तब भी 3 बार से ऊपर ही होना चाहिए। तो इसका मतलब है कि आपका फ्यूल पंप जो है या उसका प्रेशर जो है वो बिल्कुल सही है। तो अब जी दोस्तों इसका फ्यूल पंप का प्रेशर भी सही है और इंजन को ऑफ़ करने पर भी इसका प्रेशर जो है वो होल्ड रहता है, यानी कि लीक नहीं होता है। तो अब ये हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ लग चुकी होगी कि आप एक इंजन को की स्टार्टिंग में मसला हो तो उसको किस तरह से डायग्नोस कर सकते हैं। तो अगर आपकी गाड़ी का फ्यूल पंप और प्रेशर सब कुछ सही हो तो उसके बाद इसके फ्यूल इंजेक्टर वगैरह को चेक करना चाहिए, वो भी लीक हो तब भी जो है इंजन की स्टार्टिंग वो लंबी होती है। और अगर वो लीक ना हो तो फिर जो है सुबह के टाइम जब आप गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, जब वो ठंडी हालत में होती है तो स्टार्टिंग तब भी लंबी होती है। आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।